السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة أن تراض منكم صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ ہماری پہلی نشست ہے اور آج سے انشاءاللہ ہم احکام تجارت یعنی کہ کاروبار کے بزنس کے جو احکامات ہیں اسے ہم اپنی نشستوں میں انشاءاللہ بیان کریں گے اور انشاءاللہ ارادہ ہے کہ ہر سنیچر بعد نماز عشاء ہم یہ مختصر سی محفل کریں ہر انسان کے لیے معاش بہت اہم اور ضروری ہے اور دنیا میں جتنے بھی افراد ہیں جتنے بھی لوگ ہیں ہر کسی سے پیٹ جڑا ہوا ہے ہر کوئی اپنا رزق تلاش کرتا ہے ویسے پوری دنیا میں جتنے بھی جاندار ہیں سب کو رزق کی ضرورت ہے اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ وَمَا مِن دَابَّةٍ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا رِزْقُهَا عَلَى اللَّهِ زمین پر جتنے بھی جاندار ہیں ان سب کا رزق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمے پر ہے لیکن یہ کہ دیگر مخلوقات کا جو رزق ہے وہ ان کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے وہ کہیں بھی منہ مار سکتے ہیں ان پر کوئی قانون نافذ نہیں ہوتا کہ تمہیں یہاں منہ نہیں مارنا وہاں منہ نہیں مارنا یہ کھانا وہ نہیں کھانا یہ ساری چیزیں ان پر لاگو نہیں ہوتی ہے دیگر مخلوقات پر دو مخلوق ایسے ہیں کہ جن پر قانون نافذ ہوتے ہیں ایک جنات اور ایک انسان ہے ان دونوں پر نافذ ہوتے ہیں اور ان میں سے ہم انسان ہیں اشرف المخلوقات اللہ نے ہم سب کو بنایا جناتوں سے بھی ہم افضل ہیں تو جناتوں کے لیے بھی تھوڑی سی چھوٹ ہے ان کے لیے بھی تھوڑا سا یعنی کہ کچھ اسباب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے پیدا کر دیے کہ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ جو تم ہڈیاں کھا کر پھینکتے ہو نا ہم کھا کر ہڈی نوچ کر گوشت کھا کر پھینک دی جنات اسے اٹھاتے ہیں تو اس پر تر و تازہ گوشت آ جاتا ہے اور وہ کھا لیتے ہیں آسان ہو گیا ان کو کمانے جانے کی ضرورت نہیں ہے جاب کی ضرورت نہیں کاروبار کی ضرورت نہیں لیکن ہم انسان اشرف المخلوقات جناتوں سے بھی افضل ہیں تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمانے کی یعنی کہ کمانے کا مکلف بنایا تو ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم کمائیں چاہے وہ جاب کے ذریعے ہو کاروبار کے ذریعے ہو تجارت کے ذریعے ہو یا جس بھی طریقے سے ہمارے پاس جیسے بھی آئے لیکن یہ کہ بہرحال ہمیں رزق حاصل کرنا ہے ہر مخلوق کو اس کا رزق اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے پہنچاتا ہے جیسی وہ مخلوق ہو اگر کوئی مخلوق ایسی ہے نا کہ جو پتھر کے اندر ہے تو اسے پتھر کے اندر رزق مل جاتا ہے کوئی مچھلی یعنی کہ مچھلیاں ہیں پانی کے اندر انہیں وہاں رزق ملتا ہے چھوٹی چھوٹی مچھلیوں کو ان کا رزق ملتا ہے بڑی بڑی مچھلیوں کو ان کا رزق ملتا ہے یہ چھوٹی چھوٹی مچھلیاں بڑی بڑی مچھلیوں کی ہے نا خوراک ہے تو اللہ نے بڑی مچھلیوں کو اتنی تعداد میں پیدا نہیں کیا جتنی چھوٹی مچھلیوں کو کثیر تعداد میں یعنی کہ جہاں اربوں کھربوں میں چھوٹی مچھلیاں ہوں گی تو وہاں ہزاروں میں بڑی مچھلیاں ہوں گی اس لیے کہ بڑی مچھلیاں ٹنوں ٹن دن کی چھوٹی مچھلیاں کھا جاتی ہیں اور جتنی کھاتی ہے اس سے ڈبل پیدا ہو جاتی ہے روزانہ پانی کے اندر ہے نا تو یہ ایک نظام اللہ نے تو جو مخلوق جہاں ہوتی ہے اب چونٹی ہے اسے بھی اس کا رزق مل جاتا ہے لیکن اسے تھوڑا چلنا پڑتا ہے تھوڑا چلنا پڑتا ہے چل کر جاتی ہے وہاں سے اپنا رزق اٹھا کر لاتی ہے اپنے بل میں جمع کر دیتی ہے اسی طرح سے درندے پرندے ہے نا درندے ہیں تو وہ بھی اپنا رزق حاصل کر لیتے ہیں شکار کر کے انہیں تھوڑی محنت کرنی پڑتی ہے دوڑ بھاگ کرنی پڑتی ہے لیکن پھر بھی انہیں حاصل ہو جاتا ہے تو انہیں ڈائریکٹ کھانا ملتا ہے بس پکڑا دبوچا شروع ہو گئے ہے نا وہ یعنی کہ جاننا انہیں ضروری نہیں ہوتا کہ کس خاندان کا یہ شکار ہے یہ ہرن کو جس کو میں نے پکڑا وہ کس خاندان کا ہے اور اس کو کھانا چاہیے نہیں کھانا چاہیے وہ کیسا ہے کیا ہے کچھ نہیں بس شکار ہاتھ آنا چاہیے ہاتھ آیا کھایا پیٹ بھر گیا تو چھوڑ کے چل دیا بندہ ہے نا اس پر یہ بھی یعنی اس بات کا بھی وہ مکلف نہیں ہے کہ اگر میں بچا کر یہ ایسے چھوڑ دوں گا تو اللہ کا رزق جو ہے ویسٹ ہوگا تو مجھے حساب دینا ہوگا ایسا بھی نہیں ہے اس کو ٹینشن لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ان ساری چیزوں کا مکلف بنایا ہم کہاں سے رزق کماتے ہیں کیسے حاصل کرتے ہیں حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے حالانکہ اللہ نے ہمارا رزق متعین کیا ساری مخلوق کا ہے تو ہمارا بھی متعین ہے
लेकिन उसके हासिल करने के तरीके अल्लाह ने हमारे ऑप्शन में दे दिए, हमें इख्तियार दिया, तुम करो। रिस्क तो मैंने मुतय्यन किया है, वो तुम्हें मिलेगा, लेकिन हासिल तुम्हें करना है। तो अब ये कि मुतय्यन का मतलब ये नहीं है कि घर में बैठ जाए, है ना, और बैठ कर बस आराम करें। रिस्क तो मुतय्यन आता रहेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। आपको हाथ पैर मारने पड़ेंगे, मेहनत मजदूरी करनी पड़ेगी, कोशिश करनी पड़ेगी, और फिर वो मेहनत मजदूरी कोशिश और जो कुछ भी हम करें वो जायज़ और हलाल तरीक़ों से होना चाहिए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाल रिस्क कमाने की बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। बंदा हलाल रिस्क कमाता है ना तो गोया के जिहाद करता है, बंदा जंग में तलवार लेकर निकले और यहाँ जॉब पर और कारोबार बिजनेस के लिए निकले, पूरा दिन बंदा धूप में खड़ा रहता है, दिन में नहीं तो रात में, जब भी उसने अपनी दुकान लगाई तो खड़ा है। तो जाहिर सी बात है खड़ा रहना भी कोई आसान काम नहीं है, है ना। वहाँ तो तलवार चलाकर एक मरतबा चलो फैसला हुआ, यहाँ तो रोज़ाना मेहनत करनी है। तो ये भी जिहाद से कम नहीं है, रिस्क हलाल की कोशिश करना, तलाश करना। तो अब हमें यानी कि हम अहले ईमान को इस बात का यानी कि फिर इंसानों के लिए मुतय्यन कर दिया कि तुम्हें ये खाना है वो नहीं खाना, ये सारी चीज़ें, और ये सब अहले ईमान के लिए कि तुम्हें हलाल तरीक़ों से। कुफ्फार अगर हराम तरीक़ों से कमाते हैं तो उन पर यानी कि कोई मुआवजा नहीं है, यानी उनकी पकड़ नहीं होगी कि तुमने हराम क्यों कमाया, क्यों खाया, इसलिए कि वो तो हिसाब किताब से बाहर की बातें हैं। पहला कुफ्र और शिर्क है, काफिर और मुशरिक है, बात ख़त्म है, आमाल का हिसाब ही नहीं, उठा के पटक ही देना है, है ना। लेकिन हमसे तो हम ईमान वाले हैं तो फिर हमसे हर एक चीज़ का सवाल होगा, और रिस्क हलाल हमने जो कमाया, हमें जो कमाया उसका भी हिसाब देना है, जो खर्च किया हमें उसका भी हिसाब देना है, कहाँ से कमाया ये भी हमें हिसाब देना है, और कहाँ खर्च किया इस बात का भी हमें हिसाब देना। तो हमें इस बात का लिहाज और ख्याल करना ज़रूरी है हमारे लिए कि हम हलाल तरीक़ों से रिस्क कमाएँ, हम अपने घर वालों के लिए जो मेहनत मशक्क़त करेंगे हलाल रिस्क हासिल करने के लिए, अल्लाह तबारक व तआला उस पर अजीम अजर व सवाब अता फरमाता है हमारे लिए। तो हम यानी कि कमाते भी हैं, मेहनत मशक्क़त करते हैं, कमाते हैं, अजर व सवाब भी हासिल करते हैं, ये हमारा बेनिफिट है। तो हम दोनों तरीके से यानी कि फ़ायदा उठाते हैं, वो सिर्फ कमाते हैं खाते पीते ख़त्म, लेकिन हम कमाते भी हैं खाते पीते भी हैं और अजर व सवाब भी, ये हमारा एक्स्ट्रा बेनिफिट है। तो इसके लिए हमें चाहिए कि हम हलाल तरीके इस्तेमाल किए, उसे को अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि ला ताकुलू या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू बैनकुम अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल। अल्लाह फरमाता है ईमान वालो तुम अपने मालों को आपस में बातिल तरीक़ों से न खाओ, ला ताकुलू मत खाओ, है ना। अमवालकुम अपने मालों को, बैनकुम बिलबातिल आपस में एक दूसरे यानी आपस में बातिल तरीक़ों से। अब ये बातिल तरीक़ों में धोखा देना, रिश्वत, है ना, सूद ब्याज वगैरह ये, और यानी कि झूठ बोलना, ये सारी चीज़ें आ जाएगी, सारे तरीके जितने भी कमाई के तरीके हैं वो सारे तरीके आ जाएंगे। को तुम बातिल तरीक़ों से रिस्क हासिल करके एक दूसरे का माल न खाओ। आपने यानी कि किसी को चूना लगा दिया, आप बड़े खुश हो रहे हैं, मैंने बेवकूफ़ बना दिया, बड़े खुश हो रहे हैं कि मैंने चिपका दिया, लेकिन आपको उसका हिसाब देना है। ये एक तसव्वुर हमें अपनी लाइफ में लाने की ज़रूरत है। और अगर कोई बिजनेसमैन कोई कारोबार में अल्लाह ने बहुत बरकतें रखी है, खुद अल्लाह के रसूल ने कारोबार किया, बल्कि सारे अंबिया इकराम ने कोई ना कोई कारोबार ज़रूर किया है, या तो खेती की है या कारोबार किया है, लेकिन कारोबार तो अक्सर अंबिया इकराम का जो पेशा था वो था कारोबार, कोई ना कोई कारोबार, कोई भी कारोबार, है ना, कोई कपड़े का कारोबार तो कोई हथियारों का कारोबार, लोहे से हथियार बनाकर तो कोई लकड़ी का, कोई जानवरों का, यानी कोई ना कोई कारोबार हर नबी के ज़माने में रहा, हर नबी ने किया। तो कारोबार में बड़ी बरकतें हैं, हम दूसरों के यहाँ जॉब करें उससे ज़्यादा बरकत है अपनी तिजारत में, अपने कारोबार में। अगर हम अपना कारोबार करते हैं अल्लाह तबारक व तआला उसमें बेहिसाब बेशुमार बरकतें अता फरमाता है। तो बहरहाल अल्लाह ने फरमाया कि बातिल तरीक़ों से आपस में एक दूसरे का माल न यानी कि खाओ। अब अगर आपने खुश हो रहे हैं कि मैंने चिपका दिया, लेकिन ये खुश होने की ज़रूरत नहीं है, ये जो आपने गलत तरीके से कमाया हराम लुकमा आपके जिस्म में जाएगा, 40 दिन की आपकी इबादतें कबूल नहीं होगी, आपकी दुआएँ कबूल नहीं होगी 40 दिन तक एक लुकमे से। हम तो पेट भर के खाते हैं, है ना, और ये 40 दिन की जो मुद्दत है वो इसलिए कि ये जो हमने एक बार खाया ना वो 40 दिन तक जो है वो हमारी बॉडी में घूमता है, ब्लड बनकर, कुछ फजलात बनकर, कुछ चर्बी बनकर 40 दिन वो हमारी बॉडी में रहता है, फिर उसके बाद उसका निकाल आ जाता है और फिर वो दूसरा बनता जाता है।
ऐसा नहीं कि भाई वो खाया वो बन कर रहता है फिर दूसरा भी जाओ तो रोज़ाना बढ़ बढ़ कर तो हम पता नहीं कहाँ पहुँच जाएँ। इसलिए एक बर्निंग सिस्टम भी अल्लाह ने रखा हुआ है ना, कुछ यानी कि खराबी जो कुछ खराबियाँ वो निकाल दी जाती है, कुछ पसीने के ज़रिए है ना, और यानी फजलात के ज़रिए पेशाब पाखाने के ज़रिए वो सब निकलता है, और 40 दिन में फिर समझ लिए कि ये एक नया सब कुछ नया हो जाता है, वो जो 40 दिन पहले खाया था वो ख़त्म, 40 दिन के बाद बॉडी में नई चीज़ है। तो कहने की बात यह कि ये एक निज़ाम है, तो 40 दिन तक इबादतें दुआएं कबूल नहीं होती, तो हमें अपने रिज़्क हलाल की फ़िक्र करने की ज़रूरत है। और इसी सोच के साथ हमने अपना ये एक प्रोग्राम मुख्तसर सी महफिल हमने शुरू किया। इंशाल्लाह हर हफ्ते थोड़ा सा वक्त हम लेंगे, ज़्यादा वक्त इंशाल्लाह नहीं लेंगे, अगर कभी बात आ गई तो थोड़ा वक्त ज़्यादा भी हो जाए। तो बहरहाल बातिल तरीक़ों से एक दूसरे का माल न खाओ, और इल्ला अन तकुना तिजारतम तिजारतन अन तराज़ मिनकुम, सिवाय इसके के यानी बातिल तरीके से न खाओ, सिवाय इसके कि तुम्हारे दरमियान आपस में तिजारत से हो, आपस की रजामंदी से, आपस की रजामंदी से तिजारत से हो। तो कारोबार तिजारत के ज़रिए से आपने जो माल कमाया और वो भी रजामंदी से, धोस से नहीं। एक होता है कि मैंने ख़रीदा लेकिन कैसे, 1000 का माल था, मैंने बंदूक रखी, मैं 100 में लूँगा, तो ये तो फिर रजामंदी से नहीं हुआ ना। तो अन तराज़ मिनकुम, अल्लाह ने क़ैद लगा दी, रजामंदी से होना चाहिए, ज़ोर ज़बरदस्ती से किसी का मजबूरी का फ़ायदा उठाकर इस इन ऐसे तरीक़ों से नहीं होना चाहिए। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला ने यानी कि तिजारत के ताल्लुक से ये कानून, इसी तरह से तिजारत में गवाह बनाने चाहिए, हमारी तफसीर में भी गुजर चुका है कि गवाह बना लेने चाहिए, ये भी एक अच्छी चीज़ है। आजकल हिसाब किताब लिखा जाता है, तो हिसाब किताब दुकानदार लिखता है, हम नहीं लिखते, हम महीने का अगर यानी कि उधार चला रहे हैं तो वो दुकानदार लिख लेता है। अब वो जब महीने के बाद वो कहता ना, अबे कितना हुआ आपका, 3500 हुआ, 4000 हुआ, फॉर एग्ज़ाम्पल, आप यानी बहुत ज़्यादा कुछ ख़रीदारी नहीं करें, एक ऐसी छोटी सी दुकान है कि जहाँ से आप थोड़ा मोटा यानी कि छोटा मोटा सामान लेते हैं, तो अब वो कह रहा है 3500-4000, आप सोच रहे हैं यार इतना सब कैसे हो गया, एक घपला तो नहीं मार रहा, मैं लेता हूँ 30 का तो कहीं ये 60 तो नहीं लिखता है ना, आपके दिल में एक गुमान पैदा हो रहा है, बदगुमानी पैदा हो रही है, तो फिर आप भी लिखा करें, अगर आपको ऐसा है तो आप भी लिखा करें। वो फिर हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम भी लिखें, इतनी झंझट कौन करे, गए बस लिया लेकर चल दिए, इतना टाइम नहीं है कि लिखते बैठें, तो फिर या तो भरोसा रखना पड़ेगा या तो फिर दोनों तरफ से लिखा जाए, वो भी लिखे आप भी लिखे, तो हिसाब बराबर होगा, है ना। दूध में मामलात ऐसे होते हैं कि पूरा महीना हमने दूध लिया, अब इसमें 2-3 दिन नहीं आए, हमने मना कर, हम कहीं गए थे तो मना कर दिया था भाई मत आना, अब वो कह रहा है कि भाई 28 दिन हुए, हम कह रहे हैं 29 यानी 27 ही दिन हुए, वो कह रहा है 2 दिन दूध नहीं दिया, आप कह रहे हैं 3 दिन नहीं लिया, तो दोनों में थोड़ा सा, तो आप वो भी टिक करें, आप भी टिक करें, आप भी गिनती रखें, किसी एक ही पर डाल दिया कि भाई वही कर लेगा हिसाब, तो फिर बाद में दिल में कुछ ना कुछ ख़राबी आ सकती है, बदगुमानी पैदा हो सकती है। तो इस बदगुमानी से बचने के लिए अगर हम ये एहतियात बरतें कि वो हिसाब दुकान वाला लिखेगा आप भी लिख लीजिए, तो फिर बदगुमानी होगी ही नहीं, और दोनों क्लियर रहेंगे। अच्छा फिर हिसाब लिखेंगे ना, तब आपको पता चलेगा दुकानदार सही आदमी है, दुकानदार सही आदमी है, उसका हिसाब गलत नहीं था, सही था, लेकिन मुझे एहसास नहीं हुआ कि मैंने इतना सब ख़रीदारी कर लिया, इतना सब ले लिया, है ना, बच्चे भी पहुंच जाते हैं, मैं भी पहुंच जाता हूं, जो आया वो लेते जाते हैं, हिसाब रखता नहीं, है ना, और हमको लगता था हम थोड़ा थोड़ा लेते, अरे रोज़ाना 40-50 का खर्चा था, और हम समझ रहे थे कि थोड़ा थोड़ा। तो बहरहाल ये यानी कि गवाह बनाने के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जो है पूरी रूए ज़मीन में फैल कर रिस्क हासिल करने की तरगीब भी फरमाई सूरह जुमा में, कि जब नमाज जुमा अदा करो और अजान जुमा हो सारी बै छोड़ दो, तो अब उस वक्त में जो बै होगी ना वो मकरूह होगी, जायज़ नहीं है, नहीं करना चाहिए, उस यानी कि अजान खुतबा हो जाए उसके बाद फिर कोई भी कारोबार नहीं करना चाहिए, सब बंद हो जाना चाहिए। तो अब उसके बाद जो है यानी कि नमाज पढ़ो, तो फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि फिर फंतशरू फिल अर्ध, है ना, फिर ज़मीन में फैल जाओ और अपना रिस्क तलाश करो। तो अब अल्लाह ने यानी कि हर जगह तरगीब दी है रिस्क हलाल कमाने की, और हमें चाहिए कि हम रिस्क हलाल कमाएँ। इसी तरह से अगली उम्मतों के ताल्लुक से और हमें भी ये यानी कि ताकीद फरमाई गई कुरान पाक में कि नाप तोल में कमी बेशी ना करें, कमी ज़्यादती ना करें, है ना, तो उसमें भी घपला नहीं होना चाहिए। अगर इस्लामी यानी कि कवानीन पर हम अमल पैरा हो जाएं तो इंशाअल्लाह सारी खराबियां, सारी बुराइयां जो हैं वो दूर हो जाएगी। नाप तोल में कमी नहीं होनी चाहिए, अल्लाह ने हमें भी ताकीद फरमाई कुरान में, और अगली उम्मत का हाल भी बयान किया कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम आद को ये नसीहत फरमाई थी कि तुम नाप तोल में कमी ज़्यादती ना करो।
पहले आज पता नहीं, अब भी होता ही होगा है ना, कुछ ना कुछ ट्रिक यूज़ कर ही लेते हैं, कभी कांटा यूं करके वो कुछ ना कुछ ट्रिक, हमको पता ना हो ऐसी ट्रिकें यूज़ करते हैं है ना। कुछ ऐसे भी होते हैं कि सड़े हुए फल एक थैली में लटका रखते हैं और आपने चुन चुन कर अच्छे फल एक थैली में जमा करके दिए, वज़न किया आपके सामने किलो, और फिर थैली लेकर बांधने के बहाने से दूसरी थैली बदल कर दे दी। ये भी धोखा है, ये धोखा है, तो धोखा देने से मना किया। तो ये सारी इस तरह की चीज़ अल्लाह ने कुरान में ये सारे उसूल बयान फरमाए हैं, ये सारे उसूल बयान फरमाए, और उन उसूलों की रोशनी में हमें अगर हम तिजारत करें तो इंशाअल्लाह उसमें अल्लाह तबारक व तआला बरकतें अता फरमाएगा। अब सबसे पहली चीज़ जो है ना, बै, ये है मुबादलतुल माल बिल माल बितराज़ी है ना। कहते हैं बै का मतलब खरीदो फरोख्त, लेना देना, लेन देन, खरीदो फरोख्त, बेचना खरीदना, यह है बै। बेचने को बै कहते हैं, ख़रीदने को शरा कहते हैं। और जो यानी कि एक ख़रीदार होगा, एक यानी कि बेचने वाला होगा, बाय और मुश्तरी। अब बै यानी कि ये ख़रीदो फरोख्त कहते किसे हैं, ख़रीदना बेचना किसे कहते हैं, तो उसकी तारीफ शरीयत में, हमारी फ़िक्ह में ये की गई कि माल को माल के बदले में बदलना रज़ामंदी के साथ, मुबादलतुल माल बिल माल, माल को माल के बदले में बदलना है ना रज़ामंदी के साथ। तो अब ये कि बितराज़ी, रज़ामंदी के साथ हम माल को माल से बदलेंगे, तो फिर ये हो जाएगी बै, ख़रीदो फरोख्त। अब आप ये सोचें कि हमने कोई चीज़ सामान ख़रीदा तो सामान हम लेते हैं, पैसा देते हैं, ये माल के बदले में माल एक्सचेंज ही तो है, माल के बदले में माल। अब ये कि आजकल तो सिर्फ रुपया पैसा देकर ही हम सामान ख़रीदते हैं, लेकिन पुराने ज़माने में अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई जिसके यहाँ गेहूँ होते थे वो गेहूँ देकर कोई दूसरा सामान ख़रीदता था, जिसके यहाँ जौ है वो जौ देकर दूसरा सामान ख़रीदता। भाई मुझे चावल की ज़रूरत है, आपको गेहूं की ज़रूरत है, तो मैं चावल आपको दूंगा, आपसे गेहूं ख़रीद लूंगा, तो ये माल के बदले माल। तो इस तरह के भी कारोबार हुआ करते थे कभी, यानी क्या होता था कि भाई यानी कि गेहूँ देकर कपड़ा ख़रीदा जाता था कभी, यानी कि इस तरह के यानी कि कारोबार माल के बदले माल होता था। आजकल ऐसा कम होता है, शायद बैद होता हो वो भी देहात वगैरह में। बहरहाल तो ये चीज़ है। अब उसमें जो सबसे पहली चीज़ है वो मबी, मबी मतलब माल, माल वो चीज़ के जो बेची जा रही है, हम उसके बारे में सबसे पहले कुछ बातें करेंगे। ये हर एक के यानी ताल्लुक से जो बेसिक बातें हैं मैं आपको पहले बता दूंगा इंशाल्लाह, कुछ हफ़्तों तक ये चलेगा, तो फिर उसके बाद जो हमारे मसाइल हैं और जो आजकल के ज़माने में जो मसाइल चल रहे हैं वो भी इंशाल्लाह धीरे धीरे आते जाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ है मबी यानी कि माल। तो हर वो चीज़ जो बेची जा रही है उसका माल होना ज़रूरी है, उसका माल होना, मबी का माल होना शर्त है। ये पहली शर्त है मबी के लिए कि वो माल हो। तो अब वो माल हो तो माल हो तो भाई मतलब ये है कि आज़ाद इंसान है, मैंने कहा कि भाई चलो मैं फला आदमी को बेच दूँ, तो ऐसा नहीं हो सकता आजकल के दौर में। पहले के ज़माने में तो ग़ुलाम बांदी बिकते थे, लेकिन अब मैं चाहूँ कि मैं किसी को बेच दूँ, जैसे कहते हैं ह्यूमन ट्रैफिक जिसे कहा जाता है कि लड़कियाँ सप्लाई की जाती है, बेची जाती है, बेचना जायज़ नहीं है, बेचना जायज़ नहीं है, हराम है। क्यों? इसलिए कि अब इंसान जो ना वो माल नहीं है, इंसान ये माल नहीं है, वो भी आज़ाद इंसान, आज़ाद इंसान। अगर ग़ुलाम बांदी हो तो जायज़ है, लेकिन आज़ाद इंसान को बेचना जायज़ नहीं। तो सबसे पहले है कि वो बेची जाने वाली चीज़, ख़रीदी जाने वाली चीज़ जो है वो माल होनी चाहिए, ये पहली शर्त है ख़रीदो फरोख्त में। तो जो अगर यानी कि आज़ाद इंसान है, हम उसे यानी कि ख़रीदो फरोख्त नहीं कर सकते। इसी तरह से वो चीज़ जो है ना वो ऐसी हो कि यानी कि मुर्दार या उसका खून, मुर्दार या खून वगैरह की बै, ये भी यानी कि वो नजीस ना हो, नजीस ना हो। तो मुर्दार और खून वगैरह की बै ये भी जायज़ नहीं है, इसलिए कि मुर्दार जो है वो भी माल नहीं है। एक गधा मरा हुआ था या एक बैल, एक बकरी मरी हुई थी, अब ये माल नहीं है, इसे नहीं बेच सकते, हरिजन को भी नहीं बेच सकते। वो उठा कर ले जाए ना तो ठीक, उठा कर ले गया, वो लोग खाते हैं, तो अगर वो खाते हैं और ले जा रहे हैं तो ठीक, लेकिन आप बेच नहीं सकते। तो अब कोई खाट की जिसके यहाँ बकरा बकरी कुछ मर गया, उसने सोचा कौन देखने आया, पीस किए और दुकान में लगा दिया, हराम है ये, हराम है। तो मुर्दार की बै नहीं हो सकती, इसलिए कि वो मुर्दार जो भी चीज़ होगी, मुर्दार होगी तो माल नहीं है। इसी तरह खून, वो भी बेच नहीं सकते आजकल जो है, पहले के ज़माने में, आजकल तो नहीं बेचा जाता, आजकल तो खून भी दो पैसा भी दो,
ये सिस्टम हो गया। लेकिन पुराने ज़माने में ऐसा था कि खून दो पैसा लो, ये सिस्टम चलता था कि जिसको खून की ज़रूरत होती वो कहता भैया खून दे दो और इतना पैसा ले लेना, ये कहा जाता था। लेकिन आजकल थोड़ा सिस्टम चेंज हो गया, खून भी हमको देना है, पैसा भी हम ही को देना है ना। खून का एक बॉटल निकाल लिया हमारे अंदर से, ऊपर से 1,000 रुपया भी मांगता है कि ला भाई 1,000 रुपये, क्यों भाई? इसकी प्रोसेस चलेगी उसके लिए, तो तू कर लेना प्रोसेस, हमने अपना खून दिया। तो बहरहाल चलें, तो ये कि वो खून की बह भी जायज़ नहीं है, मुर्दार की बह जायज़ नहीं, खून की बह जायज़ नहीं। तो अब मुर्दार में वो कोई भी चीज़ आप यानी उस पर से अंदाज़ा लगा लें कि जो भी मुर्दार होगा वो जायज़ नहीं। मुर्दार में जायज़ है कौन सी? दो चीज़ें, अल्लाह के रसूल ने दो चीज़ों को अलग कर दिया कि वो मुर्दार जायज़ है। क्या? एक मछली, मछली को ज़बह नहीं किया। अच्छा एक ये बात बता दूँ कि मुर्दार जो है वो कब हो जाएगा? अगर जानवर ख़ुद से मर गया तो मुर्दार है, हमने ज़बह कर दिया तो हलाल है, अब वो मुर्दार नहीं, अब वो हलाल है, उसे ज़बीहा कहेंगे। और वो मर गया तो फिर मुर्दार, तो गाय बैल भैंस या बकरी ऊँट जो भी चीज़ें जो खाई जा सकती हो, अगर वो मर जाती है तो अब हमारे लिए ना खाना हलाल है और ना ही उसे बेचना हलाल है। लेकिन अगर मछली है एक, और दूसरी चीज़ है टिड्डी, है ना, एक मछली और एक टिड्डी, ये दो चीज़ें हलाल। इसी तरह खून बेचना भी जायज़ नहीं है सिवाय दो, एक खून के, और वो खून है क्या? कलेजी। कलेजी भी खून है, खून का जमा हुआ लोथड़ा है कलेजी, लेकिन उसे बेचना भी जायज़ है, उसे खाना भी जायज़ है, तो वो अलग चीज़ है। उसके अलावा जो हमारा ब्लड होता है उसे बेचना और उसे ख़रीदना, ये दोनों जायज़ नहीं है। ज़रूरत की वजह से हमें ख़रीदना पड़ता है तो ख़रीद सकते हैं, लेकिन बेचना बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। इसी तरह से इंसान के कोई भी बॉडी पार्ट्स, ये भी बेचना ख़रीदना जायज़ नहीं है। इसलिए कि ये भी माल नहीं है, ये भी माल नहीं, इंसान का यानी पूरी बॉडी में से कोई भी पार्ट्स जो है वो माल नहीं है। और जब माल नहीं है तो फिर खरीदो फरोख्त भी दुरुस्त नहीं है। तो आप यानी कि आँखें किसी को दें या किडनी दें, बेचते थे ना बहुत से लोग की ज़रूरत थी तो किडनी बेच दी, बेचना जायज़ नहीं, हराम है, हराम। इसलिए कि किडनी माल नहीं है, और ये आपका माल नहीं है, ये यार बाप का माल हो तो बेचो यार, आपका माल ही नहीं है, और बाप का माल नहीं है, ये अल्लाह तबारक व तआला की अमानत है, तो इसे आज़ा को बेचना जायज़ नहीं है। और इसी तरह से फिर औरतें बाल बेचती है, है ना, बालों का बड़ा कारोबार है, बड़े महंगे बिकते हैं, तो बालों को बेचना भी जायज़ नहीं है। ये इस वजह से नहीं कि ये हराम है, यानी कि इंसानी बॉडी पार्ट जो है वो नापाक है, हराम है, ऐसा कुछ नहीं। ये मुअज़्ज़म है, मोहतरम है, काबिले इज़्ज़त और एहतराम है, इस वजह से इंसान के पार्ट्स को, बॉडी पार्ट्स को बेचना जायज़ नहीं है। अब बाल हैं, नाखून है, दांत है, और ये सारी चीज़ें सब हराम है बेचना। तो औरतें जो बाल बेचती है, या आती रहती है औरत, एक औरत थैला लेकर आ जाती है और उसके बदले में पता नहीं वो यानी कि कुछ पैसों के वज़ में बाल खरीद कर ले जाती है किलो के भाव से, तो ये हराम है। चाहे औरतों के बाल हों, चाहे मर्दों के बाल हों, चाहे बच्चों के बाल हों, किसी के भी बाल हो, यानी कि इंसान के बाल बेचना ख़रीदना ये भी हराम है, इसलिए कि ये भी माल नहीं है। इसी तरह से दरिंदे जो है ना, दरिंदे या इस तरह के, जैसे गधा है भाई, काम आता है गधा माल उठाने के लिए, इसी तरह से शेर, चीता, कुत्ता, लेकिन ये सारे जानवर बेचना जायज़ है, ये सारे जानवर बेचना ख़रीदना जायज़ है, लेकिन किस लिए? हमारे काम के हों। तो कुत्ता इसलिए ख़रीदा बेचा जा सकता है कि या तो शिकार के काम आए या पहरेदारी के काम आए, तो पहरेदारी के लिए लोग ख़रीदते हैं तो बेचना भी जायज़, उसे सिखा कर सजा कर यानी बेचा जाता है और उसकी मार्केट में वैल्यू है, तो वो वैल्यूएबल हो गया, है ना। आम कुत्ता जो ना, गली का कुत्ता, गली का कुत्ता वो नहीं बेचा जा सकता, वो ख़रीदा भी नहीं जा सकता, गली का कुत्ता। लेकिन अगर सिखाया हुआ कुत्ता है और वो यानी कि ट्रेंड कुत्ता, अगरचे ट्रेंड किया हुआ हो या ना किया हुआ हो, लेकिन किया जा सकता है, उसकी एक नस्ल है, तो बाकायदा शिकारी के यानी शिकार करने के लिए या हिफाजत के लिए, जानवरों की हिफाजत के लिए, घर की हिफाजत के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए अगर कुत्ते को ख़रीदा बेचा जा सकता, बेचा जाता है तो ये जायज़ है, है ना। लेकिन ये कि अगर आप कुत्ता रखते हैं तो घर के बाहर रखें, घर के अंदर रखेंगे तो फिर हदीस मुबारक अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जिस घर में कुत्ता हो या तस्वीरें हों उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। एक फरिश्ते हैं जो आ जाते हैं मलकुल मौत, उनको डर नहीं किसी का और उनको कोई शर्म भी नहीं, उनको कोई परवाह भी नहीं, वो कहीं भी घुस मारते हैं, वो कहीं भी आ जाते हैं, है ना। आप कुछ भी कर लो उनको रोकने का, हिला बहाना कर लो, वो रुकने वाले नहीं है। मलकुल मौत बनाया ही गया उनको इसलिए, हज़रत इज़राइल को मलकुल मौत, मौत का फरिश्ता, मलकुल मौत, मौत का फरिश्ता, उन्हें बनाया ही गया इसलिए कि वो टेंशन ही नहीं लेते,
हाँ बिला झिझक। लेकिन रहमत के फरिश्ते जैसे देखते हो घर में कुत्ता है, तस्वीर है, नहीं नहीं इसमें नहीं जाना, बाहर खड़े रहते हैं। अगर ये लोग निकाल दें तस्वीर या कुत्ता तो हम जाएंगे, यानी रहमत तो आई है आने के लिए। फरिश्ते रहमत लेकर तो आए हैं कि भाई इसके घर में रहमत देनी है, लेकिन घर में कुत्ता है या घर में तस्वीर लगी हुई है तो बाहर खड़े रहते हैं कि अगर निकालता है तो जाएंगे वरना वापस लौट जाएंगे। तो वेट करते हैं, अगर नहीं है वो ऐसा ही है तो फिर लौट जाते हैं। तो उस घर में कभी रहमत बरकत नहीं आती है, रहमत के फरिश्ते हमेशा दूर रहते हैं। तो अब आप यानी कि ये ना सोचें कि रहमत के फरिश्ते नहीं आए तो जो है गड्ढियों में इजाफा नहीं होगा, हो सकता है रुपया पैसा बढ़े, ये हो सकता है। इसलिए कि नॉट जो है ना ये रहमत नहीं है, हाँ लेकिन उसमें बरकत ही रहमत है। तो वो तिजोरी में ऐसी थप्पियाँ लगा कर भी अगर रोता रहे ना, यार कुछ भी नहीं यार, ये वो फना ढिका, उसके घर में कुछ ना कुछ चलता ही रहता हो, ये बीमार, ये हो गया, वो नुकसान हो गया, यहाँ खसारा हो गया, समझ जाओ इसके पास बहुत माल है, रहमत और बरकत नहीं है, रहमत और बरकत नहीं है। तो हमें घरों में तस्वीर, और वो चाहे जानदार की तस्वीर, आपने सीनरी लगाई हुई है दरख्तों की तस्वीर या बिल्डिंग्स की तस्वीर, तो कोई मसला नहीं है, वो तस्वीर जानदार क्यों है, ज़ीरूह की यानी कि जानदार की तस्वीर, तो उसमें इंसान भी आ गए, घोड़े खच्चर वगैरह भी आ गए, सारे दरिंदे परिंदे चरिंदे सब आ गए, तो ये जानदार की तस्वीरें लगाना मना है। तो बहरहाल ये यानी कि माल, वो जो चीज़ हम बेचें या ख़रीदें वो माल होना चाहिए। अभी और भी बहुत सी बातें हैं, अभी तो मैंने शुरू ही किया, लेकिन आज थोड़ा स्टार्ट मैंने किया था इसलिए थोड़ा टाइम लगा, फिर हम इसी लाइन पर चलते जाएंगे। कुछ और मसाइल हैं इसी ताल्लुक़ से, माल के ताल्लुक़ से भी, और फिर आगे और कुछ शर्तें हैं बै के लिए, वो इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते बयान होगी इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।